આ પ્રોગ્રામના પ્રાયોજક છે નીલકંઠ પતંગ હોટલ. નમસ્કાર દર્શકો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત થાય છે અને તેમની સાથે વાતો કરીએ છીએ. અંતરંગ એક એવો ચહેરો કદાચ યુવાનોને તો ગમે છે, ખાસ યુવતીઓમાં સૌથી વધુ પોપ્યુલર ચીકનો ચહેરો, જે નોર્મલ ટીપીકલ બંબૈયા ભાષામાં બોલાય છે, તેવા ગેસ્ટ અમારી સાથે આજે. સીધો જ પરિચય કરાવી દઉં છું, મનીષજી ગોયલ. મનીષજી, આપકા સ્વાગત હે કાર્યક્રમ. નમસ્કાર જી. બિલકુલ ગુજરાતી મેં સિર્ફ એક હી શબ્દ આતા હૈ, કેમ છો? ઓકે ઓકે, અમે સારા છીએ અને તમે પણ કેમ છો? મજામાં છો. ઓકે મનીષજી, સબસે પહેલે પૂછના ચાહુંગા, યે અતિથિ પ્રોગ્રામ મેં બહોત અંદરૂની બાતે હમ કરતે કભી કભી, ખુલ કે હમ અપેક્ષા ભી રખતે કે આપ બિલકુલ ખુલ કે બાત કરેંગે ઇસ હમારી જો કરીબન 25-27 મિનિટ જો ભી ટોક ચલેગી ઉસમે. મનીષજી કૈસે ઘુસ ગયે લાઈન મેં? કૈસે ઘુસ ગયે ઇસ લાઈન મેં? મુજે લગતા હૈ કે મેં પેદા હી એક્ટર હુઆ થા. ઓકે. મેરી મમ્મી મુજે બોલતી હૈ, દેખિયે બચપન તો જ્યાદા કિસી કો યાદ રહેતા નહીં, લેકિન મુજે સિર્ફ ઇતના યાદ હૈ કે મેને ચોથી કક્ષા મેં થા, જબ દિલ્હી કા હું, મેં દિલ્હી સે પલા બડા હું, વહીં પે સ્કૂલ કિયા હૈ. તો ચોથી કક્ષા મેં જબ થા તો પહેલી બાર એક રામ કી ભૂમિકા મેને નિભાઈ હતી, ભરત મિલાપ કા સીન થા, ક્યોંકિ મેં સાવલા થા, બહોત પતલા સા થા, તો મુજે ઉન્હોને રામ ચૂઝ કિયા થા. ઓર ઉસકે બાદ મુજે ઇન્ટર સ્કૂલ કોમ્પિટિશન થા વો જી, ઉસમે મુજે મેં યે નહીં કહુંગા બેસ્ટ એક્ટર કા અવાર્ડ મિલા એસા કુછ, લેકિન મુજે એપ્રિસિએશન બહોત મિલી થી ઓર એક છોટા સા મોમેન્ટો જૈસે સ્કૂલ કી તરફ સે મિલતા હૈ. તો ઉસકે બાદ સે મેરી માં બોલતી કે બેટા પઢાઈ તો તુમ ભૂલી ગયે થે. और मुझे भी यही याद है कि उसके बाद से लेकर 12th क्लास तक उसी स्कूल के अंदर था मैं. मैंने सबसे ज्यादा पढ़ाई से ज्यादा मैंने एक्टिंग में भाग लिया, चाहे वो मोनो एक्टिंग हो, डम शराज हो, डिबेटिंग हो, एक्सटेम्पर हो, स्कूल के नाटक हो, कोई भी कल्चरल प्रोग्राम है. और अगर मनीष नहीं है तो डेफिनेटली लोग सोचते थे कि या तो वो बीमार है या कुछ प्रॉब्लम. ઓકે, તો વો કીડા જો હૈ વો શુરુ વહાં સે હુઆ થા, થેન્ક્સ ટુ ધ ટીચર્સ, ઉન્હોને મુજે ચૂઝ, જિન્હોને રામ બનાયા થા ઓર વહાં સે શુરુઆત હુઈ થી, અભી તક વો બરકરાર હૈ. મનીષ જી, પ્રોફેશનલી કબ મનીષ જી કો લગા કે નાઉ યસ આઈ એમ પ્રૂવ્ડ એક્ટર, યા તો આઈ એમ પ્રૂવ્ડ આર્ટિસ્ટ? મુજે માલૂમ હૈ કે આર્ટિસ્ટ કભી અપને આપ કો એસા નહીં બતાયેગા, ક્યોંકિ બહોત બડી મીડિયા કે સામને ભી બોલતા હૈ તો મુજે બહોત કુછ સીખના હૈ, યે બહોત ઘિસે પીટે ડાયલોગ હૈ, લેકિન ફિર ભી આપકો કબ લગતા હૈ કે જબ આપકો રેકગ્નાઇઝ કિયા ગયા કે ધીસ ઇઝ ધ પરફેક્ટ વન? યા, આઈ વુડ સે કે રેકગ્નિશન પોઈન્ટ કી બાત મેં જરૂર કરુંગા ઓર ઘિસીપીટી બાત ભી જરૂર કરુંગા. ઘિસીપીટી યે કે ડેફિનેટલી અભી બહોત કુછ સીખના બાકી હૈ. ઓર રેકગ્નિશન કી બાત તો મેને એક ભાભી કરકે શો કિયા થા જો કાફી પોપ્યુલર થા સ્ટાર પ્લસ પર, ઓર નિચોડ લિયા ગયા થા મુજે. એક કહેતે ના કે એક એક્ટર કા નિચોડ અગર નિકલ જાય, સારે ઇમોશન્સ આપકો મિલ જાય એક હી શો મેં, પ્લે ટુ ધ ગેલેરી, પ્લે એઝ અ હીરો, પ્લે એવરીથિંગ, उस सब मुझे भाभी में मिला था. एंड आई एम सो ग्रेटफुल बिकॉज भाभी के बाद मुझे लोगों ने एज मनीष गोयल या एज एक एक्टर जाना और सराहा भी, और उसके बाद से मुझे लगता नहीं कि मुझे कभी पीछे देखने की जरूरत पड़ी थी. एक्टर, प्रोड्यूसर, राइटर, मेरे हिसाब से बहुत सारी वर्च्यूज मनीष खुद में है. मनीष जी चाहते हैं, क्योंकि क्रिएटिव आदमी होता है तो क्रिएटिव थॉट्स वाला कोई भी बंदा जो भी काम करेगा उसमें બિલકુલ જાન ડાલ દે, ક્યા કરના અચ્છા લગતા હૈ? એક એક્ટર કે હિસાબ સે અપની પહેચાન બનાની અચ્છી લગતી હૈ, એક ડાયરેક્ટર કે હિસાબ સે ક્યા અચ્છા લગતા હૈ? આઈ વોન્ટ ટુ બી અ મેવરિક એક્ચ્યુઅલી. મેં ચાહતા હું કે મેં હર કામ કરું. એક્ટર તો હુઈ, મેં તો કહુંગા ડાન્સિંગ ભી એક એસ્પેક્ટ હૈ એક્ટિંગ કા, લેકિન અબ વો બિલકુલ એક આપકો ડાન્સર કે રૂપ મેં ભી દેખા જાતા હૈ તો બહોત અચ્છા લગતા હૈ. તો એક્ટર, ડાન્સર, એન્કર, નાઉ સિંગર નહીં, બહુ બુરા ગાતા હું. કોશિશ કી થી એક રિયાલિટી શો મેં, તો જજેસ ને કહા કે ભૈયા દુબારા કભી ગાને કી ભી કોશિશ મત કરના, લેકિન આઈ મસ્ટ ટેલ યુ કે તબ ભી મેં કુછ 9 ગાને ગા કે નિકલ ગયા થા ઉસ શો સે.
अच्छा, नौ गाने गाए थे और नौ गाने तक मतलब लोगों ने सेंड किया। या ट्रस्ट मी, मतलब मैं कुछ अगर उसमें 10 राउंड थे तो मैं 7वें राउंड तक गया था वोटिंग के जरिए। क्या बात है, वोटिंग के जरिए गया था। अनफॉर्चुनेटली वोटिंग दोस्तों को बोल के करवाए थे। ना, टचवुड, आई विल टेल यू व्हाट, बड़ी एक रिवर्स साइकोलॉजी होती है हमारे भारत में, एंड ट्रस्ट मी इट हैपेंस। अगर आप बोलिए कि मुझे वोट कीजिए, वो कभी नहीं करेंगे। अगर आप बोलिए कि मैं कमजोर हूँ, मेरे बाजू वाले को वोट कीजिए, वो आप ही को वोट करेंगे। मैंने कहा कि मुझे मत वोट करो, ये मुझसे ज्यादा अच्छा है, इसको वोट करो, जो मेरे साथ डेंजर जोन में होता था, और वो निकल जाया करते थे और मैं टिक जाया करता था। इट्स ऑलवेज हैपेंस लाइक दैट। एनीवे, दिस इज अ टिप, आई थिंक मेरे हिसाब से ये टिप बनेगी जो कंटेस्टेंट होते हैं रियलिटी शो में। Exactly. उसके लिए कुछ हटके टिप भी बन सकती है। बिल्कुल बिल्कुल, मैं तो कहता हूँ कि ये रिवर्स साइकोलॉजी है, हमारे भारत में यही होता है। आप जो बोलेंगे वो नहीं होगा, और आप जो नहीं बोलेंगे वो जरूर होगा। तो कम टू द पॉइंट, आपने बताया रिवर्स साइकोलॉजी, मैं उसमें से वर्ड पकड़ता हूँ साइकोलॉजी। कहीं ना कहीं हम हिंदुस्तानी व्यूअर की साइकोलॉजी को लोग एनकेश करते हैं, द ग्रेट बिजनेसमैन हमारे फील्ड में जो भी पड़े, बिकॉज हम भी उसी नाव के यात्री है जिस नाव में आप भी सवार है। क्या लगता है कि इंडियन व्यूअर की साइकोलॉजी को, उसकी इमोशंस को कहीं ना कहीं ट्विस्ट हम करते हैं, और सही में जो नहीं होता है उसकी इमोशनली ब्लैकमेल करने की कोशिश हमारी इंडस्ट्री करती है? इमोशनल ब्लैकमेल, इमोशनल अत्याचार, हॉटेस्ट स्टेटमेंट राइट नाउ। बिल्कुल सही कहा आपने, और मैं इसको रिफ्यूट नहीं करूंगा। डेफिनेटली हम इमोशंस बेच रहे हैं, और जो भी हम कर रहे हैं अगर हम उसको परफेक्टली कर ले तो डेफिनेटली सामने वाले व्यूअर को ये लगता है कि बॉस ये रो रहा है तो मुझे रोना आता है, ये हंसता है तो हम रोते हैं। तो कहीं ना कहीं इतनी अटैचमेंट हो जाती है। एंड वेरी ऑनेस्टली हम अपना काम ही कर रहे हैं, हम एक्चुअली जिंदगी में ना ही मर रहे हैं, ना ही रो रहे हैं, और ना ही कुछ कर रहे हैं, हम अपना काम करते हैं। और ये यस इमोशनल ब्लैकमेल ही है, और वही इमोशनल ब्लैकमेल कुछ 20-25 सालों से चला आ रहा है, और अब तो बढ़ता ही जा रहा है। इनफैक्ट इतने सारे या मैं रोकूंगा दर्शक मित्र, मनीष जी साथ बात चाल से एक नानकड़ा विराम बाद। मॉडर्न जमाना है आजकल, इसलिए कलयुग कहा जाता है, इसलिए मैंने आपसे कहा कि कलयुग का श्रवण कुमार। तभी भी मेरे ख्याल काफी बच्चे हैं जो अपने माता पिता के सहमति से ही शादी करते हैं कि मैं लड़की ढूंढ रही हूँ, एंड आई डोंट माइंड अगर आप मेरे घर की बहू बन जाओ। विराम बाद फरी एक और स्वागत है अपने कार्यक्रम अति धीमा। मनीष जी, ब्रेक से पहले आपने बताया कि इमोशनल अत्याचार जो कि 25 साल से चलता था, जब से दूरदर्शन शुरू हुआ अभी बढ़ गया है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता और चैनल्स और सीरियल्स और चैनल्स और सीरियल्स। कहीं एक ऐसा ही प्रयास है क्या महायात्रा का कि आज तक रियलिटी शोज में सबने गाने वाले को देख लिया, नाचने वाले को देख लिया, कॉमेडी देख, कहीं आदर्श बहू को देखा, आने वाले दिनों में आदर्श घर वाला भी देखेंगे लोग, आदर्श पुत्र, ये कॉन्सेप्ट थोड़ा हटके आपका जो महायात्रा में जो आप खुद एंकर कर रहे, क्या क्या लगता है आपको कि ये जो थीम है, क्योंकि ये मेरे हिसाब से, जबकि मैं ये फील्ड में खुद 15 साल से हूँ, मुझे लगता है कि ये जो भी थीम है महायात्रा की ऑन पेपर शायद अच्छी लगे, वो आइडियल लगे, लेकिन जब प्रेजेंट करने जाओ तो चूक रह गई, पीट सकते। बिल्कुल बिल्कुल, मेरा इसके ऊपर बड़ा सिंगल हैंडेड टेक है। मैं आपको बोलता हूँ कि सत्ययुग में एक श्रवण कुमार थे, उन्होंने एक वचन दिया था कि वो अपने माता पिता को चार धाम की यात्रा कराएंगे, तो दुर्भाग्यवश वो उनको वो यात्रा पूरी नहीं करा पाए, ये सभी को मालूम है। मुझे लगता है वो काम अधूरा रह गया था, तो वो काम जो पूरा करना था वो महायात्रा के जरिए पूरा होगा कलयुग में। जहाँ तक आपने ये कहा कि इस वक्त जो माहौल चल रहा है कि हमने इतना आइडल एक कॉन्सेप्ट बना दिया है, तो जब आप शो देखेंगे
तो यस, कहीं ना कहीं वो आइडलिज्म जो है वो डाइवर्ट होती है, बिकॉज फाइनली एक रियलिटी शो है, यहाँ पे टास्क किए जाते हैं, कोई हारता है कोई जीतता है, और सभी बच्चे अपने माता पिता को चार धाम की यात्रा कराना चाहते हैं, और इसमें एक इनाम राशि भी है 1 करोड़ रुपए, जो कि काफी बड़ी राशि है आज के टाइम में डेफिनेटली। तो मैं ये नहीं कहूंगा कि उनका अटेंशन सिर्फ वहां पर है, क्योंकि एक बात मैं बहुत क्लियर कर देना चाहता हूँ व्यूअर्स के सामने कि जब इन बच्चों का ऑडिशन हुआ था तो उनको इस इनाम राशि के बारे में बिल्कुल नहीं बताया गया था उनसे, मतलब जो भी पार्टिसिपेंट है क्या क्या उनको यही प्रूव करना होता है कि आई एम द आइडियल सन और द आइडियल डॉटर और आइडियल बहू, एक बहू भी है, अच्छा बहू भी अंदर है बिल्कुल, लेकिन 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 आदर्शवाद के पीछे यहाँ पे वास्तविकता ये भी है। आज की तारीख में कई माँ बाप अपने बच्चों को अपनी गर्लफ्रेंड के साथ जाने के लिए खुद खर्ची भी देते हैं, उस वक्त में ऐसा आदर्श श्रवण आदर्श पुत्र क्या ढूंढना सही में आदर्श वो होगा कि रियलिटी शो जो नौटंकी होती है कहीं ना कहीं प्राइज मनी जीतने के लिए, हाँ। तो आपको लगता है कि जो बनेगा सही में वो आदर्श होगा? देखिए दो पहलू हैं इसके, दो पहलू हैं। पहला पहलू ये कि यस मॉडर्न जमाना है आजकल, इसलिए कलयुग कहा जाता है, इसलिए मैंने आपसे कहा कि कलयुग का श्रवण कुमार, तो कलयुग का श्रवण कुमार कलयुग का ही रहेगा, श्रवण कुमार जरूर बनेगा ये मैं आपको कह सकता हूँ। लेकिन गर्लफ्रेंड को मिलने जाएगा, पापा को पूछ के जाएगा, बिल्कुल पूछ के जाएगा, बिल्कुल पूछ के जाएगा। और अभी भी मेरे ख्याल काफी बच्चे हैं जो अपने माता पिता के सहमति से ही शादी करते हैं, मेरी खुद अरेंज मैरिज है, दैट डजंट मीन आई एम अ श्रवण कुमार, बट व्हाट आई एम सीइंग इज एट द एंड ऑफ इट, जब आपको दो चीजें दिख रही है, एक चार धाम की यात्रा वो आपके माता पिता के लिए कि आप उनको चार धाम की यात्रा कराएंगे, और दूसरा जो 1 करोड़ रुपए वो मैं समझता हूँ कि वो प्रसाद है जो आपको भगवान से मिल रहा है, क्योंकि आप ट्रस्ट मी देवांग जी, स्पॉन्सर का नाम भगवान भाई है। नहीं मैं okay, मैं okay, ये okay, नहीं कहूंगा, फाइन फाइन, लेकिन fine, मैं fine, इतना जरूर, मनीष जी मनीष जी मनीष जी, आपने बताया कि मेरी अरेंज मैरिज है, सीधा पूनम जी पे आ जाता हूँ। पहली बार कब? कसौटी के सेट पर, कसौटी जिंदगी के एक शो था, वहां पे वो मेरी वाइफ बनी थी, और वहीं पे फर्स्ट टाइम, हाँ, मतलब हमें नहीं मालूम था कि हम पति पत्नी बनने वाले हैं, बिकॉज इट्स नॉट अ लव मैरिज एट ऑल, काफी लोगों को ये मिसकंसेप्शन है कि हमारी लव मैरिज है, और मैं आपको बता दूं कि मैं पूनम का बहुत बड़ा फैन था, और मैं फर्स्ट टाइम जब उनसे मिला तो मेरा पहला लव्स यही था कि पूनम जी मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ, जैसे अभी हर्षा आई थी उन्होंने मेरा ऑटोग्राफ लिया, वैसे ही मैं उनके पास गया था, मैंने कहा कि प्लीज आप मुझे अपना ऑटोग्राफ दे दीजिए, एंड उसके बाद से शूटिंग हमारी शुरू हुई, मुझे नहीं मालूम था कि वो पूनम जी मतलब पूनम गोयल ही हो जाएगा। वी कीप टॉकिंग अबाउट दैट एक्चुअली, क्या क्या क्या, क्योंकि जब किसी के फैन हो वो सोच ही नहीं सकते, इतना आदर भाव होता है जब हमारे कोई फीमेल कैरेक्टर के साथ और उनके साथ जब पूरी जिंदगी बिताने का फैसला किया, किसका ये फैसला था, आपका था या पूनम जी का? मेरी माँ का एक्चुअली, मेरी माँ बहुत जद्दोजहद में लड़कियाँ ढूंढ रही थी, उनको लगा लड़का थोड़ा बिगड़ रहा है, तो शी वॉन्टेड टू लुक आउट फॉर अ गर्ल, तो वो बॉम्बे आई, एंड उनको भी पूनम पसंद थी एज एन एक्टर, शी सीन ऑन टेलीविजन, और वो कसौटी के सेट पर आई, उनसे मिली, वो एक होता है कि गर्ल्स मेकअप रूम में बैठ के बात कर रहे हैं, शी सेड कि मैं लड़की ढूंढ रही हूँ और ऐसे ऐसे, एंड कहते हैं ना बातें करते करते उन्होंने बोला कि पूनम वैसे आप मुझे बहुत पसंद है, तो पूनम वाज शॉक्ड, सो उसके कुछ आधे घंटे बाद मेरी मॉम ने जाके उनके मुंह पे बोल दिया कि मैं लड़की ढूंढ रही हूँ, एंड आई डोंट माइंड अगर आप मेरे घर की बहू बन जाओ, इट वॉज सो स्ट्रेट। And what was the reaction of Poonam ji? Poonam तो obviously upset थी, surprise थी, मम्मी को कुछ नहीं बोला, अगले दिन मेरे को बोला कि तुम्हारी माँ ने मेरे को propose किया, मैंने कहा I should be proposing not my mom, तो मैंने भी उनको ये बोला, मैंने कहा I am sorry but I am seeing someone here, तो she said hello that's okay but you know your mom told me, I said ठीक है अभी मम्मी लड़की ढूंढ रही है, उनको लगा कि तुम एक idol बहू हो तो इसलिए बोल दिया, पर पता नहीं कहाँ चक्कर चला हुआ, कहते हैं ना marriages are made in heaven, कुछ 2-3 महीने बीत गए, आई myself told पूनम, I said, I think what my mom said was right, यार तुम सच्ची में बिल्कुल सही हो, and I also want to get married, she said, लो पहले mom आई अब तुम आ गए, then she took another 3 months to give a yes, तो 6 महीने लगे उनको convince करने में। Okay. 6 महीने लगे, लेकिन बिल्कुल बीच में थोड़ा 30 सेकंड का हम फासला रखेंगे और 6 महीने लगे उसके बाद वाली बात करेंगे, इस 30 सेकंड के बाद। दर्शक मित्रों समय था विराम, कौन सामने खड़ा है ये भी नहीं देखा, मुझे गुस्सा आ रहा है और मैं गुस्सा करूंगा, मेरा स्टेट ऑफ माइंड ठीक नहीं था, आते जाते खूबसूरत आवारा सड़कों पे कभी कभी इत्तफाक से।
स्वागत है आपका कार्यक्रम अतिथि मनीष जी। पूनम जी को आपने भी बता दिया कि सही में मैंने भी इतना सोचा, तब मुझे लगा कि आप ही है मेरी आइडियल बेटर हाफ, आप बन सकती है। नाउ 6 महीने के बाद उन्होंने हाँ कैसे बताई? बहुत पीछे पड़ गया था मैं। उन्होंने मेरा नाम रखा था चेपू। मतलब मैं शूटिंग खत्म करता था, उनके घर पहुंच जाया करता था, जितना भी डिस्टेंस हो नहीं देखता था। अगर जिस दिन मेरी शूटिंग नहीं हो और वो शूटिंग कर रहे हो तो भी मैं वहाँ पहुंच जाया करता था। अगर वो अपने ब्यूटी सलोन जा रही है तो वहाँ पे बलून्स भेज दिया करता था। मतलब आई वॉज फुल ऑन। एक बार मैं कन्विंस हो गया, मेरी लाइफ में एक प्रॉब्लम है, एक बार मैं कन्विंस हो गया कि मुझे ये चाहिए तो फिर मैं कुछ भी कर जाता हूँ उसको पाने के लिए, और वही मैंने पूनम के लिए किया। तो आई थिंक फिर पाना ज़रा मुश्किल नहीं होता। आई फील अगर आप ठान लें तो वो चीज़ पॉसिबल हो जाती है। थोड़ा चांदनी जैसा, चांदनी का सीन मुझे याद आता है जो ऋषि कपूर श्रीदेवी के पीछे पीछे। आई गेस वी ऑल आर इंस्पायर्ड समवे फ्रॉम समवे ऑफ द अदर इंसिडेंट्स इन लाइफ, एंड कहीं ना कहीं अगर हम लोगों को इंस्पायर कर सके तो वाई नॉट। ओके ओके ओके। आपने बताया कि मैं जब ठान लेता हूँ कोई चीज करता हूँ, लेकिन कई कई बार जो आपने खुद ने कन्फेस भी की है शायद अलग अलग मीडियाज में भी, जो आपको पसंद नहीं था ऐसा भी बहुत कुछ किया है करियर के लिए, आपकी खुद की एक ऐसी पसंद जो आपने छोड़ दी? मेरे हिसाब से मैं आपको बताऊं, ज़्यादा मैं आपको सोचने पे मजबूर नहीं करता हूँ, आपकी पसंदीदा दाढ़ी आपने कुर्बान। अच्छा, दाढ़ी तो खैर करियर के लिए कुर्बान की। जैसा कि मैंने कहा कि भैया अगर कुछ ठाना है तो करना ही है, और महायात्रा का जो ऑडिशन था मैंने दाढ़ी और लंबे बालों में दिया था। उसके बाद जब सिलेक्ट हुआ उसके बाद एक ही रिक्वायरमेंट थी सामने से कि आप अपनी ये दाढ़ी, बाकी सब ठीक है। हाँ, बाकी दाढ़ी हटा दीजिए, बस दाढ़ी और ये बाल जो है छोटे कर दीजिए। तो मैं थोड़ा सा घबरा गया था, मैंने कहा पता नहीं कैसा लगूंगा मुझे। तो अभी सबसे पहले ये घबराहट थी कि मैं दिखूंगा कैसा, बिकॉज 2-2.5 साल हो गए थे। तो ये एक इंसिडेंट है मेरी लाइफ में कि दरवाजा बंद करके मैंने कुछ 1.25 घंटे लिए अपनी दाढ़ी बनाने में आराम आराम से। एंड पूनम, माय किड्स, मेरा 5 साल का बेटा है, मेरी बेटी है 9 महीने की, उसको तो ज्यादा समझ नहीं आएगा, लेकिन पूनम एंड माय सन और जो मेरे घर के हेल्पर्स हैं वो वेट कर रहे थे कि मैं कैसा दिखूंगा। तो मैं बहुत ही ऐसा करके मैं लिटरली बाहर आया था। तो मैंने हाथ हटाया, पूनम कहती प्लीज मेरे सामने मत आना, तुम शूटिंग में चले जाओ यार, तुम दाढ़ी में अच्छे थे। तो आई गॉट स्केर्ड वेरी ऑनेस्ट, बिकॉज इफ योर वाइफ इज सेइंग इट तो शायद मैं बुरा लग रहा हूँ, यू नो। देन आई वेंट टू द चैनल, शो के बारे में और पता लगा, एंड आई रियलाइज कि शो इज रियली गुड, बहुत ही बड़ा प्लेटफॉर्म है, एज अ होस्ट यू आर गेटिंग टू यू नो परफॉर्म। तो मैंने कहा अब तो दाढ़ी के बगैर ही आना पड़ेगा। तो हमने कुछ 3-4 दिन लुक टेस्ट किए, एंड फाइनली पूनम ने कहा कि अगर तुम बाल छोटे करा लोगे तो शायद ये लुक बैठ जाएगा। देन आई वेंट फॉर अ हेयर कट, देन फाइनली जब लुक सामने आया तो इवन पूनम वाज सैटिस्फाइड, यू आर लुकिंग गुड। एंड नाउ मनीष, ज़्यादातर देखा जाता है कपल में कि मेल डोमिनेटेड रहता है, हर वक्त जो पति होता है वो अपनी पत्नी को बिना बताए कहीं ना कहीं एडवाइस देता रहता है, सलाह देता रहता है मुफ्त की। आपको लगता है कि पूनम जी जैसी पत्नी आपको मिलने के बाद बहुत सारा गाइडेंस या तो बहुत सारी टिप्स, क्या रिवर्स फ्लो भी हो रहा है? सपोर्टिव कैरेक्टर या बिल्कुल, इनफैक्ट मैं कहूँगा मुफ्त की सलाह तो नहीं बल्कि अच्छी सलाह मुझे पूनम से मिलती है। मैं बहुत ही अनपंचुअल था लाइफ में, कभी भी सेट पे टाइम पे नहीं पहुंचता था। कसौटी के टाइम मुझे क्लियरली याद है पूनम पहुंच जाया करती थी, एंड वो बोलते थे कि आपके हस्बैंड का ही वेट कर रहे हैं, एज इन द सीरियल का हस्बैंड, यू नो। उनसे मैंने वो सीखा। उसके बाद मैं थोड़ा सा एग्रेसिव नेचर का था लाइफ में, अब नहीं हूँ उतना, काफ़ी कम हूँ। तो उनसे मैंने यही सीखा कि बॉस यू नीड टू कूल डाउन इन लाइफ, यू नो।
कुछ चीजें मैंने उनसे सीखी, कुछ चीजें उन्होंने मुझसे सीखी. एंड मैं ये कहूँगा कि जहाँ तक पूनम और मेरी बात है, देर इज़ नो फीमेल डोमिनेशन, देर इज़ नो मेल डोमिनेशन, वी आर अ हस्बैंड एंड वाइफ. और मैंने हमेशा हम दोनों ने एक ही बात सोची है कि हम दोनों हाथ पकड़ के आगे चलेंगे. जहाँ हमें लगता है कि हमारी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, कि उनको कोई चीज़ लगती है जो गलत है और मुझे लग रहा है कि सही है, तो वी विल ट्राई म्यूचुअली बैठ के फाइनलाइज कर दे कि क्या सही है क्या गलत है. बिल्कुल मनीष जी, क्या क्या लगता है आपको कि लाइफ में ऐसी कौन सी बुक या ऐसा कौन सा हादसा या ऐसा कौन सा सेंटेंस जो आपकी लाइफ में बदलाव ला लिया? सेंटेंस एक्चुअली एक ही चीज याद आ रही है इस वक्त, मैंने कभी ज्यादा मेंशन नहीं किया ये, मेरे फादर मुझसे बहुत कम बात करते हैं. मैं ऐसे कम बात करते हैं, वी हैव अ वेरी फॉर्मल रिलेशनशिप, यू नो. मुझे इनफैक्ट ये भी याद नहीं कि कब मैंने शायद उनको प्रॉपरली गले मिलकर गुड बाय कहा हो. हम कुछ 10 साल से अलग रह रहे हैं, वो दिल्ली में है, मैं बॉम्बे में हूँ. तो उन्होंने उनका इनकरेजमेंट कभी मुझे लगा नहीं ऐसा था कि बेटा कर, यू नो, लाइक अ फ्रेंड. तो एक दिन उन्होंने फ़ोन उठा के मुझसे एक ऐसे शेर पढ़ दिया. उन्होंने कहा, खुद को कर बुलंद इतना कि तकदीर से हर पहले, तकदीर हर से तकदीर से पहले खुदा तुझसे पूछे कि बंदा तेरी से पूछे, हाँ, बता तेरी रजा क्या है. एंड आई हैड टीयर्स इन माय आईज वेरी ऑनेस्टली, बिकॉज यू नो, फ्रॉम जब आप किसी जगह से कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं करते हैं और वहां से कुछ इतना भारी आ जाए, तो इवन आई वॉज सरप्राइज, माई मॉम वॉज सरप्राइज. एंड ट्रस्ट मी, आज भी अगर मैं थोड़ा सा लो फील करता हूँ या यू नो, एक लीन फेस सबकी जिंदगी में आता है, तो आई जस्ट थिंक ऑफ दैट एंटायर फ्रेज इन माई माइंड एंड इट जस्ट चार्जेस मी अप. सो आई थिंक थैंक्स टू माई डैड फॉर दैट. मनीष, क्या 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 कन्फेस करना चाहोगे? मतलब एक ऐसी बात जो गलती कर दी है मनीष जी, लेकिन अंदर से भी दुखता है, जो अब तक बताया नहीं है किसी को, क्या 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 आपको कैसे बता दूं मैं? गलती, देखिए गलती तो हम सब करते हैं. सबसे पहली गलती तो ये है कि गलती होता है, वो गलती, यू नो, मैं आज तक उसको ठीक तरह नुक्ता लगा नहीं पाता. गलती सिर्फ यह है कि मुझे ये लगता है कि मैं जिंदगी में बहुत, 3 साल पहले की बात कर रहा हूँ, मैं बहुत गुस्से वाला इंसान था. मतलब ड्रॉप ऑफ अ हैट और गुस्सा, ना लेफ्ट देखा, ना राइट देखा, ना सामने, ना ऊपर, ना देखा कि कौन सामने खड़ा है, ये भी नहीं देखा. मुझे गुस्सा आ रहा है और मैं गुस्सा करूँगा, मैं चिल्लाऊंगा. आई थिंक उस वजह से मैंने काफ़ी अपने एनिमीज बना लिए थे. मतलब कुछ अच्छे और बुरों को छोड़ दीजिए, कुछ अच्छे लोगों के साथ यू नो मेरी फ्रेंडशिप खराब हो गई थी या दूर हो गए थे, ड्रिफ्ट अपार्ट हो गए थे. तो आई थिंक दैट वॉज समथिंग रॉन्ग अबाउट मी. मैं अगर सही भी हूँ, मैं बोलता हूँ, लेकिन तब भी गुस्सा इतना जायज़ नहीं था. अगर आप थोड़ा सा बोल दो काफ़ी है. मैं तो मतलब हवा मचा दिया करता था उस बात का. तो आई वुड फील कि वही एक चीज़ है जो मैं अपने बारे में बोलना चाहूँगा कि थैंकफुली आज अगर मैं पीछे देखता हूँ तो वही सबसे बड़ी गलती थी मेरे नेचर में, कि मेरे में गुस्सा बहुत था. एंड आई एम रियली हैप्पी कि आज मेरा गुस्सा बहुत कम है और वो सारे लोग जो हैं आज वो सारे मेरे दोस्त हैं, क्योंकि मैंने खुद सामने से फ़ोन कर उनको बोला है कि आई एम सॉरी, मेरा स्टेट ऑफ माइंड ठीक नहीं था, समझ लो मैं ही गलत हूँ, आप बिल्कुल सही थे, पर लेट्स बी फ्रेंड्स अगेन. एंड गुस्सा तो कंट्रोल में कर लिया. अभी भी क्या लगता है आपको मनीष को कि ये मेरी आदत है यार, बस ये छोड़नी है आज की तारीख में? बहुत ज़्यादा परफेक्शन की तरफ भागता हूँ और उस परफेक्शन में काफ़ी चीज़ें गलत हो जाती हैं. यू नो इट्स लाइक राइट फ्रॉम घर की छोटी से छोटी डिटेल्स और कभी शूटिंग पे जाना. मतलब मैं लोगों से उतना ही एक्सपेक्ट कर लेता हूँ जितना मैं दे रहा हूँ, जो पॉसिबल नहीं है. तो मैं ये समझता हूँ कि वो पॉसिबल नहीं है. एंड यू हैव टू लिव विथ योर ओन पर्सपेक्टिव, कि मेरा पर्सपेक्टिव यह है कि मैं परफेक्ट जितना कर सकता हूँ एक चीज़ को करूँ, लेकिन लोगों से उतना एक्सपेक्ट नहीं करूँ. और दूसरा भी बोलना चाहूँगा कि मेरे जितने भी इंडस्ट्री के फ्रेंड्स हैं या एक्विंटेंस हैं या मेरे खुद के जो दोस्त हैं, चाहे उनका छोटी से छोटी खुशी हो लाइफ में या थोड़ा कोई दुख हो, आई एम द फर्स्ट वन टू पिक अप माई मोबाइल एंड कॉल देम एंड यू नो विश देम और नॉट विश देम. और जब मुझे नहीं आता है तो मुझे बहुत बुरा फील होता है. तो पूनम ने मुझे और मेरी मॉम ने हमेशा ये बोला कि बेटा, टाइम ऐसा है कि आप जो अपनी तरफ से करना चाहते हैं आप करो, एक्सपेक्ट बिल्कुल मत करो. तो आई वुड वॉन्ट टू टेल दिस टू व्यूअर्स ऑल्सो कि जमाना वो आ गया है, नेकी कर, कुएं में डाल और उसको भूल जाओ. डोंट एक्सपेक्ट फ्रॉम पीपल, बिकॉज व्हेन यू स्टार्ट एक्सपेक्टिंग एंड इफ यू गेट हर्ट, फिर आप वो रिलेशन भी तोड़ देंगे. वक्त बहुत कम है, लेकिन लास्ट में, अंत में, जो 9 एपिसोड तक जो लोगों ने सहन किया, उसमें सबसे
अच्छा परफॉर्मेंस कौन सा था उस गाने की, कोई एक दो कड़ी आपसे सुनना चाहेंगे? अरे बाप रे चैनल बंद कर देंगे लोग, टीवी बंद कर देंगे। गाना सुनना चाहते हैं आप? मेरा फेवरेट गाना यही था, मैंने शुरुआत इसी से की थी और आज भी उतना ही बेसर लगाता हूँ आई एम श्योर। राजेश खन्ना साहब का गाना था। एक मिनट रोकूंगा। दर्शक मित्रों, विश यू ऑल द बेस्ट, बी रेडी, कुछ आने वाला है। चलो रेडी, अभी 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 वो बिल्कुल कॉन्शियस हो गए। और द बेस्ट थिंग इज ये राजेश जी ने एक रेडियो स्टेशन में गाया था फिल्म के अंदर। मतलब नॉर्मली हमारे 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 न्यूज चैनलों में खास करके ये होता है कि दर्शक मित्रों को मतलब सावधान किया जाता है कि जो दृश्य आपको दिखाने जाएंगे वो शायद आपको विचलित कर सकते हैं, शायद इसमें थोड़ा बदलाव करता हूँ, जो सूर आने वाले शायद आपको विचलित कर सकते हैं। जी सॉरी टू ऑल द सिंगर्स, लेकिन सहन कर लीजिए। लेकिन तब भी मैं कोशिश करता हूँ कि सुर जरूर जरूर। आते जाते खूबसूरत आवारा सड़कों पे, कभी कभी इत्तफाक से, ये थोड़ा लंबा है, कितने अनजान लोग मिल जाते हैं, उनमें से कुछ लोग भूल जाते हैं, कुछ याद रह जाते हैं। थैंक यू वेरी मच मनीष जी, और हमें भी पूरा भरोसा है हमारे व्यूअर्स को, आते जाते खूबसूरत हमारे इस शो में बहुत सारे गेस्ट आए, कुछ भूल जाते कुछ याद रह जाते, आपको भी इस इंट्रो के भी लोग याद रखेंगे। थैंक यू वेरी मच अगेन। दर्शक मित्रों, अतिथि मां आता मनीष गोयल फरी मणिशु नेक्स्ट एपिसोड में एक नवा अतिथि साथ है, त्या सुधीर जापशो नमस्कार। थैंक यू वेरी मच, थैंक्स अ लॉट।